स्वरचित है। मकान नहीं पर मन अपना है, इसका शीर्षक है। यहाँ मकान नहीं पर मन अपना है, कुशल आचरण व्यवहार से मिल के रहना है। कुशल आचरण व्यवहार से मिल के रहना है, लोगों के दिलों में जगह बनाए, यही सपना है। लोगों के दिलों में जगह बनाए, यही सपना है। साहस, संतोष और धैर्य रखो, यही अपना है। साहस, संतोष और धैर्य रखो, यही अपना है। हर सुख दुख में प्रभु का नाम जपना है। हर सुख दुख में प्रभु का नाम जपना है। हर मुश्किलों को मेहनत से जीतना है। हर मुश्किलों को मेहनत से जीतना है। जीवन अनमोल मिला है, संघर्ष करना है। जीवन अनमोल मिला है, संघर्ष करना है। दुख संकट से घबराकर नहीं हटना है। दुख संकट से घबराकर नहीं हटना है। ईर्ष्या अहंकार में अवसर नहीं छोड़ना है। ईर्ष्या अहंकार में अवसर नहीं छोड़ना है। आडंबर अलंकार में खुद को नहीं बेचना है। आडंबर अलंकार में खुद को नहीं बेचना है। दिखावे और नकल से चित्त को चेतना है। दिखावे और नकल से चित्त को चेतना है। सब अपने हैं, पराये का भाव मन से फेंकना है। सब अपने हैं, पराये का भाव मन से फेंकना है। किसी से जलन रख के मन को नहीं सेकना है। किसी से जलन रख के मन को नहीं सेकना है। किसी के बारे में कभी भी बुरा नहीं सोचना है। किसी के बारे में कभी भी बुरा नहीं सोचना है। अपनी गलती कभी दूसरों को नहीं कोसना है। अपनी गलती कभी दूसरों को नहीं कोसना है। बेवजह बेकार कभी खुद को नहीं कोसना है। बेवजह बेकार कभी खुद को नहीं कोसना है। बोलने से पहले हर शब्द खुद पे तौलना है। बोलने से पहले हर शब्द खुद पे तौलना है। शहर में ज़मीन नहीं है अपना जिसमें घर बना के रहना है। शहर में ज़मीन नहीं है अपना जिसमें घर बना के रखना है। पर शरीर में दिल तो अपना है जिसमें ज़मीन जगा के रखना है। शहर में ज़मीन नहीं है अपना जिसमें घर बना के रहना है। पर शरीर में दिल तो अपना है जिसमें ज़मीन जगा के रखना है। यहाँ मकान नहीं पर मन अपना है। यहाँ मकान नहीं पर मन अपना है। सार्थक और सादगी जिंदगी भर का सपना है। सार्थक और सादगी जिंदगी भर का सपना है। अमूल्य चरित्र और अच्छे कर्म अपना है। अमूल्य चरित्र और अच्छे कर्म अपना है। हर एक कदम संभल कर चलना है। हर एक कदम संभल कर चलना है। पर्याप्त धन नहीं पर तन मन अपना है। यहाँ किराए देकर घर नहीं, प्यार देकर दिल में जगह बनाना है। यहाँ किराए देकर घर नहीं, प्यार देकर दिल में जगह बनाना है। जहाँ जहाँ वो ले जाए हर जगह खुद की पहचान बनाना है। जहाँ जहाँ वो ले जाए हर जगह खुद की पहचान बनाना है। यहाँ मकान नहीं पर मन अपना है। यहाँ मकान नहीं पर मन अपना है। धन्यवाद।